जहाँ लोग गर्मियों में महंगे महंगे फ्रिज खरीदने जाते हैं ना, इस बंदे ने तो पूरे सिस्टम की ऐसी तैसी कर दी। इस बंदे ने ऐसा फ्रिज बना दिया जिसे ठंडा होने के लिए बिजली की जरूरत नहीं है, सिर्फ पानी की जरूरत है। ये गुजरात के मनसुख भाई हैं। ये एक चीज नोटिस करते हैं, जैसे ही इंडिया में गर्मी होनी स्टार्ट होती है ना, लोग फ्रिज खरीदने भागते हैं, जो एक तो महंगा होता है और हेल्थ को नुकसान करता है। जबकि लोग सालों से इंडिया में मटके का पानी पीते आ रहे हैं, जो कि एकदम चिल्ड होता है और खुशबू अलग देती है। यहीं से ये अपना इतना गजब का दिमाग लगाते हैं ना कि सारी फ्रिज कंपनी का तो दिमाग ही हिल गया। ये मिट्टी का यूज करके एक ऐसा फ्रिज बनाता है ना जिसे चलाने के लिए बिजली की जरूरत नहीं है। उसमें पानी डालो और फ्रिज एकदम ठंडा हो जाएगा। उसमें चाहे पानी ठंडी कर लो, चाहे सब्जी रख लो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।